ये शाखें सोने और चांदी की थी, पत्ते ज़मुर्रद के, अनोखे फूल थे उनमें तो मेवेदार फल भी थे। वहाँ हूरें भी थी, हीरे जवाहर के महल भी थे। ज़मीं संदल की थी और उस पे मिट्टी मुश्को अंबर की, वो मिट्टी ज़ाफ़रानी जिसमें खुशबू थी गुले तर की। बजाए पत्थरों के जा बजा थे खुशनुमा मोती,